So students, let's start today's class. And as you know that I had told you about blood cells, that these are classified into three categories. First one is RBC, red blood cells, WBCs, white blood cells, and platelets. So in this class we will discuss about these three blood cells. Understand? So first of all, about RBCs. These are disc-shaped cells. ये बेटा disc-shape की होती हैं and it contains a red-colored protein known as hemoglobin. Understand? अब इनका function क्या होता है, करती क्या है भाई ये? It transports oxygen to all body cells and forms oxyhemoglobin when combines with oxygen. अब ये क्या करती है बेटा, ये ऑक्सीजन जो है ट्रांसपोर्ट करती है टू डिफरेंट बॉडी सेल्स, टू ऑल बॉडी सेल्स. गॉट इट? तो कैसे ट्रांसपोर्ट करती है? पहली चीज तो ये जो हेमोग्लोबिन होता है बेटा, व्हेन इट कंबाइंस विथ ऑक्सीजन इट फॉर्म्स ऑक्सी हेमोग्लोबिन. अंडरस्टैंड? एंड व्हेन इट रीच टू द सेल्स, जब ये ऑक्सीहेमोग्लोबिन सेल्स तक पहुंचता है, उन सेल्स तक जिनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, इट ब्रेक्स डाउन इनटू ऑक्सीजन एंड हेमोग्लोबिन. क्लियर? ये क्या करता है, ऑक्सीजन और हेमोग्लोबिन में ब्रेक हो जाता है. आफ्टर दैट व्हाट विल हैपन, सी ऑक्सीजन इज बीइंग यूज्ड बाय सेल्स फॉर द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन एंड द हेमोग्लोबिन gets free to carry more oxygen. और जो यहाँ पर hemoglobin break होकर निकलता है भाई, ये क्या करता है, ये free हो जाता है for carrying more oxygen. Clear? Other oxygen के साथ combine करने के लिए ये ready हो जाता है. Got it? Now let's move towards WBCs. WBCs क्या होते हैं? They don't have any fixed shape. इनका कोई fixed shape नहीं होता है बेटा, but one thing we can say that these are slightly larger and fewer in number than RBCs. If we are going to compare with red blood cells, we can say that WBCs means white blood cells, these are slightly larger, thodi badi hoti hain, and fewer in number means RBC se, red blood cells se ye kam hoti hain. Understand? Next thing, as it can move of its own, ये खुद से move कर सकती है बेटा, so it can reach easily to the infected parts of the body. और इसीलिए ये क्या करती हैं, infected parts तक body के आसानी से पहुँच जाती हैं. Clear? Now, जब ये infected parts तक पहुँच जाती है तो करती क्या है भाई infected parts तक पहुँच के, there it destroys the harmful bacteria or any foreign materials. हार्मफुल बैक्टीरिया हो गई, कोई फॉरेन मटेरियल है दैट इज़ इन्फेक्टिंग अवर बॉडी, इन्फेक्टिंग अवर एनी ऑफ अवर स्पेसिफिक बॉडी पार्ट्स, दे विल डिस्ट्रॉय दैट. एंड व्हाट विल दे डू, बाय डिस्ट्रॉइंग दैट बैक्टीरिया, दैट हार्मफुल बैक्टीरियाज और एनी फॉरेन मटेरियल्स, दे यूज टू फाइट अगेंस्ट इन्फेक्शन. और वी कैन से दैट मेनली WBCs का जो फंक्शन होता है बेटा, to fight against diseases. Understand? Now move to the platelets. Platelets ki taraf move karte hain. So platelets kya hote hain bhai? These are smaller than RBCs and helps in blood clotting. Ye RBC se chote hote hain but inka function kya hota hai, bahut bada hota hai. Blood clotting mein helpful hote hain. Suppose humko kabhi koi chot lag jati hai, blood aane lagta hai. तो आफ्टर सम टाइम इफ यू आर गोइंग टू ऑब्जर्व, हम ये पाएंगे कि वो ब्लड क्लॉट कर जाता है, जम जाता है. सो ये प्लेटलेट्स क्या करते हैं, इट ब्लॉक्स द फ्लो ऑफ ब्लड. और इसी क्लॉटिंग की वजह से जो फ्लो ऑफ ब्लड होता है वो ब्लॉक हो जाता है, और जिसकी वजह से जो ब्लड लॉस है दैट कैन बी प्रिवेंटेड ईजिली. अंडरस्टैंड? यदि ब्लड क्लॉटिंग नहीं होगी बेटा तो हमारा ब्लड लॉस होता होना कंटिन्यू रहेगा, एंड दैट मे
lead to death of a human being or an animal. Understand? Next, about blood vessels. Got it? So blood vessels hoti kya hai beta? A network of tubes through which blood circulates all over the body. Means tubes ka ek network hota hai bhaiye, theek hai, jiske through blood ka circulation hamari puri body mein hota hai. There are three types of blood vessels. First one is arteries, capillaries and veins. Understand? So now let's know something about these blood vessels. Understand? अब हम लोग blood vessels के बारे में जान लेते हैं. So first one about arteries. Arteries के बारे में बेटा जान लेते हैं. It carries oxygenated blood. Arteries जो होती हैं ये oxygenated blood carry करती हैं from heart to different body parts. As you know that कि heart का function main क्या होता है बेटा? Pumping of blood. Understand? और ये जो ब्लड पंप आउट करता है तो वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप आउट करता है. दैट मीन्स ऑक्सीजन रिच ब्लड. अंडरस्टैंड? एंड इट फ्लोज रैपिडली एंड एट अ हायर प्रेशर. ये बहुत तेजी से फ्लो करता है बेटा और प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है. यू कैन ईजली ऑब्जर्व इट. यदि बेटा आपको ऑब्जर्व करना है तो आप जो यहाँ पे हमारा होता है रेस्ट पे, in this place if you are going to put fingers like this, is tarah se, to aap yahan pe movement observe karenge, feel karenge, kuch aisa lagega jaise aapke thumb mein kuch blink kar raha hai. That is throbbing movement. Understand? ye kya beta, ye throbbing movement hai and it is because of, ye kyun ho raha hai bhai, it is because of the rapid flow and higher pressure of blood. Got it? Next thing about capillaries. Capillaries ke bare mein jaan lete hain. So these are the thinnest blood vessels through which exchange of oxygen, carbon dioxide, digested food, waste matters occurs between blood and surrounding cells. Understand? ये क्या है बेटा, कैपिलरीज जो होती हैं ये थिनेस्ट ब्लड वेसल्स हैं. इनके थ्रू क्या होता है, जो एक्सचेंज होता है, एक्सचेंज ऑफ ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और वॉट एवर द एक्सचेंजेस विल ऑकर बिटवीन ब्लड एंड इट्स सराउंडिंग सेल. गॉट इट? सो हम ये कह सकते हैं मेनली कि कैपिलरीज का फंक्शन क्या होता है, एक्सचेंज करना. अंडरस्टैंड? नेक्स्ट थिंग अबाउट वेन्स. वेन्स क्या है भाई? कैपिलरीज ज्वाइन अप टू फॉर्म वेन्स. ये कैपिलरीज जो होती हैं बेटा, दीज ज्वाइन टूगेदर टू फॉर्म वेन्स. अंडरस्टैंड? एंड इट कैरीज डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम बॉडी सेल्स टू हर्ट. तो सेल्स क्या करती हैं बेटा, जो ऑक्सीजन है उसको एब्जॉर्ब करती हैं, साथ ही साथ जो वेस्ट मैटर्स है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसको रिलीज भी करती हैं. तो वो जहाँ से लेती हैं वहीं पर वेस्ट मैटर्स जो अपने हैं वो दे भी देती हैं, रिटर्न कर देती हैं. अब क्या करता है ब्लड वहाँ पे, क्या करता है ब्लड सेल्स को ऑक्सीजन देता है, इन रिटर्न उनसे कार्बन डाइऑक्साइड ले लेता है या वॉट एवर द वेस्ट मैटर्स दे विल प्रोवाइड, वो उनसे एक्सेप्ट कर लेता है. और उसको क्या करता है वो ब्लड उसको वापस रिटर्न कहाँ कर देता है, हार्ट तक. So we can say that it carries deoxygenated blood from body cells to heart. So first thing bhai, jaisa oxygenated blood mein maine bataya tha ki oxygen rich, so deoxygenated blood means it is rich in carbon dioxide and other impurities. Got it? So ab hum ye kahenge bhai ki deoxygenated blood jab ye le jata hai, ट्रांसपोर्ट कर रहा होता है, तो वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड तो अदर बॉडी सेल्स को इफेक्ट भी पहुंचा सकता है. तो ऐसा नहीं होता है बेटा, बिकॉज जो वेन्स होती हैं दीज हैविंग वॉल्व्स एंड दैट अलाउज द ब्लड ओनली टू फ्लो टूवर्ड्स द हार्ट.
मीन्स ये वॉल्स जो है ये अलाउ करती हैं ब्लड को, फोर्स करती हैं ब्लड को कि भाई आपको कहीं और नहीं जाना है, सीधा हार्ट तक ही पहुंचना है. क्लियर? सो स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट टुडेज क्लास. एज यू नो दैट टुडे वी एंड विथ दिस वर्ड द हार्ट. सो इन अवर नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस अबाउट द हार्ट and some other topics related to chapter number 12, transportation of materials in plants and animals.